हेलो एवरीवन। अभिषेक जी का मेरे पास कमेंट आया है। वो मुझसे कहते हैं, हेलो भैया, मेरे को स्कूटी लिए हुए कुछ 20 दिन के आसपास हुए हैं। मैंने आज शाम के टाइम स्टार्ट करी तो कुछ छन छन सी आवाज़ आ रही थी। वो क्या हो सकती है, प्लीज़ रिप्लाई। और एक और बात, एक्टिवा की वारंटी चेक कर सकते हैं बिकॉज उन्होंने मुझे कोई पेपर वगैरह नहीं दिया और मैंने एक्सटेंड भी कराई है वारंटी, प्लीज़ रिप्लाई। तो फर्स्ट क्वेश्चन उनका ये है कि जब वो अपनी स्कूटी को आज शाम को स्टार्ट किए हैं, उनको 20 दिन हो चुके हैं लिए हुए, उन्होंने आज शाम को अपनी स्कूटर को जब स्टार्ट किया तो कुछ छन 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 टाइप से आवाज़ आ रही थी। तो वो आवाज़ क्या है, आइए सबसे पहले उसके बारे में जानते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, आपको यहाँ पास में इसका एक एरिया दिख रहा होगा जिसको हम लोग कहते हैं क्लच पैनल, या फिर हम इसको हिंदी में क्लच पल्ला भी कहते हैं। ठीक है ना। तो क्लच पैनल को आप जैसे ही ओपन करेंगे, सारे स्क्रूज को आप अनटाइटन करेंगे, तो जैसे ही आप इस क्लच पैनल को बाहर की तरफ निकालेंगे तो आपको यहाँ पे क्रैंक दिखेगा, जो कि आपको इमेज में शो हो रहा है कि क्रैंक किस टाइप का दिखता है। तो आपको क्रैंक दिखेगा और क्रैंक के ही जस्ट ऊपर आपकी बेंटिक्स इंस्टॉल रहती है, ताकि जैसे आप अपनी गाड़ी को स्टार्ट करें तो बेंटिक्स मूव करती है, जिसकी वजह से आपका क्रैंक जो है वो मूव होता है। ठीक है ना। तो आपकी बेंटिक्स और जो आपका क्रैंक है वो इंस्टॉल्ड रहता है एक साथ में। आप ध्यान देना है आपको ये कि आपका जो क्रैंक है, जो क्रैंक के बाहर जो दांत निकले हुए हैं, सारे आपको इमेज में शो हो रहा है जिस प्रकार आपके दांत निकले हुए हैं, क्रैंक के दांत निकले हुए हैं। तो ये आपको ध्यान देना कि दांत कहीं से मुड़े हुए ना हो, कहीं से टूटे हुए ना हो। और अगर मुड़े हुए हैं तो उनको सीधा करना पड़ेगा, और अगर टूटे हुए हैं तो क्रैंक आपकी चेंज होगी। और अगर आपके दांत जो है ज़्यादा यानी कि वो हो चुके हैं, यानी कि जिसको कहते हैं ना एकदम ज़्यादा शार्प हो चुके हैं, तो आपको बहुत लाइटली या फिर बहुत हल्का सा आपको ग्राइंड करना है। ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है, क्योंकि ज़्यादा ग्राइंड करेंगे तो आपकी स्टार्टिंग में दिक्कत आएगी, स्टार्टर में आपकी दिक्कत आ जाएगी। ये बात आपको ध्यान रखना है। तो आपको क्या करना है, आपकी क्रैंक को देखना है कि जो क्रैंक के दांत हैं वो आपके प्रॉपरली इंस्टॉल्ड हो, प्रॉपरली वर्क कर रहे हो बेंडिक्स के साथ। आपको चेक करना है बेंटिक्स की कंडीशन, कि बेंटिक्स की कंडीशन कैसी है। अगर बेंटिक्स की कंडीशन अच्छी है तो उसे रीइंस्टॉल कर दीजिए, अगर कंडीशन अच्छी नहीं है तो आपको बेंटिक्स को चेंज करवाना पड़ेगा। अब आप क्रैंक को देखिए कि क्रैंक के दांत जो है मुड़े हुए नहीं होने चाहिए, टूटे हुए नहीं होने चाहिए, या फिर ज़्यादा शार्प नहीं होने चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा शार्प है तो आप उसको ग्राइंड कर लीजिए। आपकी 90%, क्योंकि 90% जो प्रॉब्लम रहती है ना सेल्फ स्टार्ट में, जब वो छन छन टाइप से आवाज़ आती है तो वो यहीं से प्रॉब्लम रहती है। और अगर जैसे ही इसकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई आपकी, तो आपकी छन छन टाइप से जो आवाज़ आती वो आवाज़ नहीं आएगी। अब उनका नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे से कि हाँ, मैंने अपनी गाड़ी की एक्सटेंडेड वारंटी कराई है तो उस वारंटी को मैं कैसे चेक कर सकता हूँ। देखिए, वाहन 4.0 नाम का आपको लिंक है, आपको उस लिंक में जाना है। वाहन 4.0, जैसे आप वाहन 4.0 में लॉगिन करेंगे, अबाउट सेक्शन पे जाने के बाद, माई व्हीकल में जाने के बाद, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और चेसिस नंबर और अपना मोबाइल नंबर डालने के बाद आपका जो वारंटी का स्टेटस है आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। लेकिन इससे अच्छा मैं आपको बताऊं कि आप अपने शोरूम में कॉल करके पर्सनली उनसे पूछ लीजिए कि मेरी एक्सटेंडेड वारंटी का क्या हिसाब किताब है, तो आपको ज़्यादा सटीक और सही इंफॉर्मेशन अवेलेबल हो जाएगी। क्योंकि नेट में कभी ये वाली जो साइट मैं आपको बता रहा हूँ, ये साइट कभी कभी एरर या फिर क्रैश हो जाती है, इसलिए मैं आपको मोबाइल में करके नहीं दिखाया। वरना अगर मेरे पास एक ठोस सबूत होता तो मैं आपको मोबाइल में करके दिखाता कि वाहन 4.0 एप्लीकेशन जो है किस प्रकार वर्क करता है। तो सबसे अच्छा सॉल्यूशन आपकी एक्सटेंडेड वारंटी का ये है कि आप अपने शोरूम में कॉल कीजिए, या फिर जहां से आपने अपनी एक्सटेंडेड वारंटी कराई है आप कॉल कीजिए, और कॉल करने के बाद पता कर लीजिए, या फिर अगर आप पर्सनली जा सकते हैं तो पर्सनली जाके आप एक्सटेंडेड वारंटी के बारे में पता कर सकते हैं। होप सो आपको वीडियो पसंद आई होगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। लव यू ऑल गाइस, बाय, टेक केयर।